जानवरों की उबासी बहुत खतरनाक है और कुछ की तो इतनी मासूम की क्या ही बताऊं। नंबर 1 पर आता है जंगल का राजा शेर, जो कि देखने में तो खतरनाक दिखता ही है मगर उबासी लेते वक्त और भी ज्यादा खतरनाक दिखता है। नेक्स्ट है हैमस्टर, जो कि बहुत क्यूट दिखते हैं, लेकिन जब से मैंने इसे उबासी लेते हुए देखा है तब से यह क्यूट का मॉन्स्टर ज्यादा लगते हैं। नेक्स्ट है फ्रॉग, मुझे तो लगा था कि इनकी उबासी बहुत ज्यादा खतरनाक होगी मगर उबासी लेते समय तो ये और भी ज्यादा क्यूट दिखते हैं।